अमेज़न वर्षावन दुनिया का सबसे बड़ा वर्षावन है जो दक्षिण अमेरिका में स्थित है। ये वर्षावन लगभग 5.5 मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और 9 देशों में फैला है, जिनमें ब्राजील, पेरू, कोलंबिया प्रमुख हैं। अमेज़न को पृथ्वी के फेफड़े कहा जाता है क्योंकि यह बड़ी मात्रा में ऑक्सीजन उत्पन्न करता है। इसकी उत्पत्ति लगभग 55 मिलियन वर्ष पहले हुई थी। यहाँ असंख्य जीव जंतु और वनस्पतियां पाई जाती हैं, जिनमें कई विलुप्त प्राय प्रजातियां भी शामिल हैं। हाल के दशकों में वनों की कटाई और जलवायु परिवर्तन के कारण इसका अस्तित्व खतरे में है